देखो, कभी आप ऐसे चुपचाप बैठे हो और अचानक से आपके पेट से भी ऐसे गुड़गुड़ की आवाज आई होगी। हाँ, कभी क्लास में तो कभी मीटिंग में। लेकिन ये आवाज आखिर आती क्यों है? लोग सोचते हैं कि ये सिर्फ भूख लगने की वजह से आती है, लेकिन असल में ये हमारे शरीर में छुपा एक प्रोसेस है और ये तब भी होता है जब आप भूखे नहीं होते। इस प्रोसेस को कहते हैं मिग्रेटिंग मोटर कॉम्प्लेक्स। जब हमारा पेट खाली होता है तो ब्रेन एक सिग्नल भेजता है और आपका डाइजेस्टिव सिस्टम सफाई मशीन की तरह काम शुरू कर देता है। हाथों में मांसपेशियां सिकुड़ती है, गैस और लिक्विड खिसकता है और तब आती है ये गुड़गुड़ की आवाज। और ये आवाज तब भी आती है जब आप सो रहे होते हैं, बस आपको सुनाई नहीं देता।